वॉक पे चलते हैं, आ जाएं। नहीं। आज अरे नहीं। क्यों भाई? जो बढ़ती उम्र से नहीं घबराते हैं वही लाइफ में कमजोरी और बीमारियों को भगाते हैं। उम्र बढ़ने के साथ साथ मामलाते जिंदगी मुश्किल तर हो जाते हैं। इसीलिए मैं रेकमेंड करता हूँ इंश्योर। आप भी डॉक्टर के मशवरे से रोजाना इंश्योर पिएं, भरपूर जिंदगी जिएं। इंश्योर पिए, भरपूर जिंदगी जिए।